कौन एमती काश बार बार हो कि तो चलते आपण घरे ही अच्छी अदा जे कि नेचुरल मेडिसिन किंग माने राजा राजा बोली कह जाए अदा को छेचिकी से महू मिस रेगुलाली खाली पेट नौकरी देखिए काश भी रिलीफ हवा लगे सहित अदा को छेचिकी गरम पानी रे सकाळु जब पीऊँच आपणकर मेटाबॉलिज्म बूस्ट होगा सहित फैट बर्निंग भल कर वेट लॉस भी काम आसब डाइजेशन भल कर पेट को ब्लोटिंग रे रखिब नहीं आपणकर नी पेन जॉइंट पेन मसल क्रैम्प जदि होची से भी रिलीफ करेबो।